देखिए इतना बड़ा इतना अच्छा मशीन कैसे बनाया है हेलीकॉप्टर एरोप्लेन। ये उधर हीट लगने से ये चल रहा है। कितना अच्छा बनाया है देखिए, उधर भी हीट लगने से चल रहा है, हीट पे चल रहा है। सब हेलीकॉप्टर डिजाइन दिया है। देखिए ये भी हीट से अभी चलेगा। जितना हीट होगा उतना ज़्यादा स्पीड। ये कितना